हेलो फ्रेंड्स, देसी केयर में आपका स्वागत है। आज मैं बताऊंगा आपको गेहूं के फ़ायदे और उसके कुछ घरेलू उपचार कि गेहूं काफ़ी फ़ायदेमंद होता है आपके लिए। तो इसे कैसे यूज़ करते हैं, आइए देखते हैं गेहूं के फ़ायदे। पहला मैं दिखाऊंगा आपको गेहूं के फ़ायदे में इसे कहाँ यूज़ करते हैं। गेहूं का फ़ायदा खांसी के रूप में। जी हाँ, खांसी के इलाज में गेहूं काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए आपको 20 ग्राम गेहूं के दाने को नमक मिलाकर 250 ग्राम जल में उबाल लें और 1/3 मात्रा में रहने पर जितना आप पी सकते हैं गरम गरम पी लें। ऐसा लगभग सप्ताह में 1 सप्ताह करें। इससे खांसी काफ़ी आराम मिलेगा, खांसी चली जाएगी आपकी। ठीक है, इसको देखिए। दूसरा, कोई जहरीला कीट अगर काट ले तो उसके कैसे यूज़ करते हैं गेहूं को। यदि कोई जहरीला कीट काट ले आपको, तो गेहूं के आटे में सिरका मिलाकर जहाँ पे उसने काटा है वहाँ पे लगाना चाहिए। इससे काफ़ी आराम मिलता है और वहाँ पे ठंडकता पहुँचती है, इससे जलन कम होती है। दूसरा है शरीर में कहीं भी खुजली होने पर। जी हाँ, कहीं शरीर में खुजली होती है आपको, तो गेहूं के आटे को गूंथकर त्वचा की जलन, खुजली, बिना पके फोड़े, फुंसी तथा आग में झुलस जाने पर लगा देने से ठंडक पड़ जाती है और काफ़ी आपको आराम मिलता है। ऐसा आप दिन में 1-2 बार जरूर कर लें, इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। फोसे फुंसी हो जाए तब क्या करें, या बलतोड़ हो जाए आपको, शरीर के किसी भी अंग पर किसी भी प्रकार का बाल टूट जाता है या तो वहाँ पर फोड़ा हो जाता है, जो कि अत्यंत जलन और कष्टकारक होता है। तो इसमें जहाँ पे फोड़ा निकला है वहाँ गेहूं के दाने चबा के मुंह से वहाँ पे बांधने से 2-3 दिन में ही आपको बहुत बहुत ज़्यादा लाभ हो जाता है। इससे वहाँ पे आपका जो लालपन होता है वो कम हो जाता है और आपको जलन कम होती है और आराम मिलता है। और नेक्स्ट है गुर्दे की पथरी के इलाज के लिए। इसके लिए गेहूं और चने को उबाल लें, उसके पानी में कुछ दिनों तक रोगी को पिलाते रहने से जो मूत्रनाशय और गुर्दे की पथरी गल के आसानी से निकल जाती है दोस्तों। तो ये पथरी में भी काफ़ी एकदम रामबाण इलाज काम करता है। तो इसको यूज़ कीजिए। गेहूं के फ़ायदे मैंने आपको 4-5 बता दिए। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। देसी केयर इसकी बटन नीचे दी हुई है सब्सक्राइब की। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय।